अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे अल्लाह पाक खुश रखे आबाद रखे पूरी यूट्यूब फैमिली को पूरी दुनिया को जो इस टाइम मेरा साथ दे रहे हैं अल्लाह पाक सबको सलामत रखे जी आमीन तो आज आप लोगों के लिए बहुत ही जबरदस्त और न्यू रेसिपी लेके के आए इंशाल्लाह मेरे चैनल पे आप पहली दफा देखेंगे और इजी है बनने में इंशाल्लाह देखें ये थोड़ी सी चीजें चाहिए तो चले जी यहाँ पे स्टार्ट करते हैं यहाँ पे देखें मैंने एक गाजर ले लिए उसके पीस आपने ऐसे छोटे कर लिए मैंने कटिंग नहीं की वीडियो लंबी हो जाती है ये देखे इस तरह आपने पीस काट कर लेने एक गाजर है और यहाँ पे मैंने एक छोटी कटोरी ये मटर ले लिया है यहाँ पे प्याज है ग्रीन आप दूसरा प्याज ले ले आपने ग्रीन नहीं लेना तो दूसरा ले ले प्याज और यहाँ पे एक चम्मच अदरक लहसन का पेस्ट है और यहाँ पे देखें ये ग्रीन चिली है मैंने दो पीस बड़े लिए और ये रेड शिमला मिर्च है ये मैंने हाफ ले ली थी और ये शिमला मिर्च ग्रीन है लेकिन पड़ी पड़ी ये देखे इसका कलर चेंज हो गया ये येलो हो रही थी तो ये ये दोनों ही शिमला मिर्च है और यहाँ पे मैंने टमाटर दो बड़े बड़े ले लिए और यहाँ पे देखें ये बीफ कीमा है ये मैंने ये देखे इतना साल लिया इनशाला देखना जबरदस्त रेसिपी बनने वाली है ये आप ले ले कीमा और मैंने इसको छोटा छोटा पीस इसके करवाए हैं ये मैंने ले लिया कीमा एक कटोरी और यहाँ पे देखे मैंने आलू ले लिया है ये आलू उबले हुए हमें चाहिए तो ये चीजें चाहिए इनशाला इससे बहुत ही इस जबरदस्त रेसिपी बनेगी इनशाला चले जी आगे वाला स्टेप शुरू करते हैं यहाँ पे मैंने फ्लेम ऑन कर दी थोड़ा सा आए ना हम इसके अंदर डाल देंगे और इसमें ग्रीन प्याज डाल देंगे और इसको फ्राई कर देंगे अब यहाँ पे अदरक लहसन डाल देंगे अब यहाँ पे अब कीमा डाल देंगे कीमे को एक दो मिनट हम फ्राई करेंगे प्याज के अंदर ही अब यहाँ पे हम इसके अंदर मसाले वगैरह ऐड करेंगे यहाँ पे देखिए ये मैंने थोड़ी सी रेड कश्मीरी चिली पाउडर डाला है और यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी डाल दूंगी ये देखे और आधा चम्मच लाल कुटी मिर्च हम डाल देंगे और ये आधा चम्मच गरम मसाला ये भुना हुआ है इसी के अंदर ये मेरा मसाला जो है स्पेशल मसाला है इसके अंदर ही मैंने सारा कुछ डाल के तो इसको बनाया हुआ है घर पे तो आ, इसकी भी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी तो यहाँ पे अब मैं नमक डाल दूंगी नमक आप अपने हिसाब से डालें मैंने आधा चम्मच डाल दिया ये चीज़ें इसके थी अंदर ऐड होनी है और यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसको अच्छी तरह ना एक दो मिनट इसकी भुनाई कर लेंगे माशाल्लाह इसकी मैंने अच्छी तरह भुनाई कर ली है अब यहाँ पे मैं गाजरे और मटर ये ऐड कर दूंगी कीमे को अच्छी तरह कीमे की भुनाई कर दिया अगर फिर स्मेल नहीं बीच में से आती ना देखे जी यहाँ पे अब मैं पानी थोड़ा सा डाल के इसको तीन चार मिनट ना हल्की आंच पे ना पकने के लिए रख दूंगी ये बीच में गाजरे मटर है ना ये गल जाए तो फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है अब ये मैं शिमला वगैरह है ना ये इसमें ऐड कर दूंगी और बस अब हम दो मिनट इनको पकाएंगे ये मशाला रेडी हो गया यहाँ पे अब मैं प्लेट में निकाल दूंगी तो चले जी आगे वाला स्टेप शुरू करते हैं ये खत्म नहीं हुआ आगे मैं दिखाऊंगी कि क्या करना है हमने यहाँ पे अब मैं टमाटर डाल दूंगी और साथ थोड़ा सा मैं ऑयल इसमें खाने का ना एक चम्मच डाल दूंगी इसमें बस अब फ्लेम में नीचे से ऑन कर दूंगी ये टमाटर हमें घुले हुए चाहिए अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक डालूंगी जितने टमाटर है ना उतना ज्यादा नहीं डालना और यहाँ पे थोड़ा सा ये कुटी हुई लाल मिर्च डाल दूंगी इसको थोड़ा सा हम सा। स्पाइसी बना लेंगे और यहाँ पे अब मैं धनिया पाउडर है मेरे पास वो मैं इसमें डाल दूंगी अब मैं इसको उतार लूंगी अब आगे वाला स्टेप आपको दिखाती हूँ अब मैंने ये ट्रे ले लिया इसके अंदर मैं ये डाल दूंगी और अच्छी तरह हम ना नीचे ये सारे ऐसे फैला देंगे चले जी अब आगे वाला स्टेप शुरू करते हैं हमें उबले हुए आलू चाहिए तो यहाँ पे मैं आलू ऊपर रख दूंगी फ्लेम मैंने नीचे से ऑन कर दिया आलू मैंने उबाल लिए अब इनको अच्छी तरह मैश करेंगे कि इनके अंदर आलू का पीस ना रहे अब यहाँ पे देखे हरा धनिया ये मैं इसमें ऐड कर दूंगी और इसमें मसाले वगैरह ऐड करेंगे लेकिन कम करेंगे यहाँ पे मैं अब नमक देखे हाफ से भी कम मैंने लिया और यहाँ पे लाल कुटी मिर्च ये देखें कि सब में हमने ऐड किया तो इसलिए यहाँ पे अब आलूओं के अंदर हम कम करेंगे यहाँ पे हाफ मैंने ये गरम मसाला ले लिया अब हाथों से इनको अच्छी तरह मिक्स करेंगे बिस्मिल्ला अब यहाँ पे देखेंगे ये वाइट वाइट है यहाँ पे मैं अब इसको रेड कलर देने के लिए थोड़ा सा चिली पाउडर डाल दूंगी इससे रेड कलर आ जाएगा चले जी अब आगे वाला स्टेप शुरू करते हैं अब शुरू करेंगे यहाँ पे मैं अब पानी ले लूँगी ये देखिए पानी लेके के यहाँ पे ऐसे ये आलू जो है ना ये ऐसे ले लेंगे ये देखें इस तरह ना हम बना लेंगे ये देखें इस तरह और फिर जो मसाला मैंने कीमे का बनाया ना वो देखें इसके अंदर डाल के ये देखें ऐसे इसके अंदर रख देना ऐसे फिर ऐसे हाथों को पानी लगा लेंगे फिर ऐसे ले थोड़ा सा ये देखें और ये हम इस बड़े अंगूठे से ना ऐसे इसको बना लेंगे ये देखिए इस तरह अब ऐसे भर देंगे इस तरह सारे बना ले भर के हम इसके अंदर रखते जाएंगे फिर आगे वाला स्टेप मैं दिखाती हूँ इंशाल्लाह आप देखें बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी है ये देखें जी लास्ट वाला मैं आपको फिर दिखा रही हूँ एक पीस है ये देखें इस तरह आपने कटोरी बना लेनी है और इसके अंदर हमने ये डाल देना है ये देखें ये देखें जी माशाल्लाह ऐसे आप निकाल देना और इसको भी इधर रख देंगे माशाल्लाह देखे कितने जबरदस्त बने यहाँ पे अब मेरे पास से चीज है ये मैं इनके ऊपर डाल दूंगी ये देखे ऐसे प्लीज मेरी वीडियो लाइक करने से पहले पूरी वीडियो देखा करे फिर लाइक किया करे कमेंट्स लिखा करे दोस्तों से शेयर किया करे बेल आइकन को जरूर प्रेस किया करे हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप देख सके जो नए आ रहे हैं प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें खुश रखे आबाद रखे जी आमीन देखे कितनी जबरदस्त अभी इनशाला जब रेडी होगी फिर देखना इनशाला देखें जी माशाल्लाह अब इसको ओवन में से दस मिनट रख देंगे अंदर रख दूंगी ये देखें जी माशाल्लाह कितने जबरदस्त बने हैं ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह देखें जी कितने ज़बरदस्त माशाला बने हैं अल्हम्दुलिल्लाह आप ये ट्राई करें और ज़रूर मुझे कमेंट्स में लिखें कि कैसे लगे हैं आपको आप बनाया भी करें और प्लीज़ पूरी वीडियो वाच करके फिर आप जो भी चीज़ बनाते हैं सीखते हैं ना पूरी वीडियो वाच किया करें कोई ऐसा स्टेप आप मिस ना किया करें फिर चीज़ वो रेसिपी ख़राब हो जाती है तो यहाँ पर देखें माशाल्लाह मैं आप लोगों के सामने बनाती हूँ ये देखें जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितने ज़बरदस्त माशाल्लाह ये देखें बने आपके सामने दिखाती हूँ माशाल्लाह ये देखें जी अल्हम्दुलिल्लाह और बहुत ही मज़े के हैं माशाल्लाह आप जरूर ट्राई करें इंशाल्लाह मेहमान भी आए तो आप मेहमानों को भी बना के दें माशाल्लाह बहुत ही जबरदस्त माशाल्लाह ये देखें जी जो दूसरों को अपनी दुआओं में शामिल करते हैं खुशियाँ है उन्हीं के दरवाजे पे दस्तक देती हैं दुआ कीजिए दुआ लीजिए अल्लाह ताला इसी तरह हमारे खानों में आपके खानों में रिज़क में अल्लाह ताला बरकत दे आमीन अब इजाज़त चाहती हूँ अल्लाह हाफिज़